हेलो गाइस, आप देख रहे हैं गुजरात इंजीनियरिंग वर्क, सारंगपुर अंडर ब्रिज, अहमदाबाद, गुजरात। ये 2.5 HP डबल पिस्टन डुअल पाइप कनेक्शन वाला मॉडल है। इसका भी टेस्टिंग चल रहा है। न्यू मशीन किया, रिप्लेस किया है हमने ओल्ड मशीन से। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही मशीन्स के ऑर्डर देने के लिए दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें।